फ्रेंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्प मीड में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप ट्रू कॉलर पर आपका कोई भी नोटिफिकेशन में साउंड प्रॉब्लम हो रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, तभी आप अपने ट्रू कॉलर के नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड आपको सबसे पहले अपने ट्रू कॉलर ऐप को ओपन करना है। इसके बाद राइट साइड के टॉप कॉर्नर पर थ्री डॉट में क्लिक करके आपको सेटिंग्स में क्लिक करना होगा। सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग देखने को मिल जाती है। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है साउंड्स का। साउंड्स में क्लिक करेंगे और ऊपर आपको देख से लिखा है रिंगटोन, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको अपने हिसाब से रिंगटोन को देखना है कि साइलेंट में तो सिलेक्ट नहीं है। अगर नहीं है तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी रिंगटोन को सिलेक्ट कर लेंगे। बैक होके वापस आएंगे, अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे और आपकी जो साउंड की नोटिफिकेशन प्रॉब्लम थी वो फिक्स हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को प्रेस कर लें।